एक बूढ़ा नाना और उसका वफादार कछुआ साथ रहते थे। नाना बहुत गरीब थे, तो कछुआ हर दिन नाना के लिए जंगल से फल लाता था। एक दिन तोता बोला, आज मैं लाऊंगा फल, और उड़ गया, लेकिन बहुत देर तक वापस नहीं आया। नाना और कछुआ बहुत परेशान हुए और तोते को ढूंढने निकले। तभी नाना को चक्कर आया और वो गिरकर मर गए। कछुआ फूट फूट कर रोने लगा। तभी तोता लौट आया। कछुआ रोते हुए सब कुछ बता देता है। तोता दुखी हो जाता है और कहता है, काश किसी ने वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब किया होता।